आपने समस्ते जानते डीप डिप्रेशन है प्रबल वर्षा लगी रहा पूरा राज्य में आम देखिलु प्राय 88 ब्लॉक अच्छे तो 100 मिलीमीटर उर्ध वर्षा होती विगत दिन मानक काफी वर्षा हवा द्वारा आम वर्षा जनित प्राय 12टी जिलार क्षय क्षतिर रिपोर्ट पाइलु और से 12टी जिलार प्राय 82 ब्लॉक 264 पंचायत और 481 विलेज आम वर्षा द्वारा जो मैंने प्रभावित होती समस्त प्रकार पदक्षेप जिला प्रशासन नहीं सफिसीयंट वार्निंग आम देलु कारण प्राय 4000 ऊर्ध लोक को इवाकुएट कर 103 जगह फ्री टीचिंग दि जाता और विभिन्न डैमेज रिपोर्ट पर जिलापाल मान निर्देश देते से वर्षा पानी छाड़ा पदक्षेप ने आमको जन यहाँ हूँ वर्षा जनित जो क्षय क्षति पदक्षेप नि बर्तमान आसवा महानदी सिस्टम रे जो बनिया आसबार जो संभावना सृष्टि गत लेट इवनिंग आम खबर मिला राति सुधा समय जिलापाल आम सचेतन करूँ महानदी सिस्टम प्राय 7टी जिला जो रही से राताराति समस्त व्यवस्था कर आज सका सबू जगह को प्राय 23टी ओड्राफ टीम 8टी एनडीआरएफ टीम एवं 62 गोटी फायर फाइटिंग टीम जोटा डीजी फायर सर्विसेज देती आपको पठाई आम सब बड़ कथा ये जो अंचल गुड़िक रही से आमर जो जिला प्रशासन मैंने अच्छे से जिलापाल मैंने चेष्टा करी गत काली सुधा विभिन्न अंचल को गस्त कर बंगाल पेट्रोलिंग कर तलिया अंचल जो गाँव गुड़िक रही दरकार पड़े से इवाकुएसन करने व्यवस्था कर आज से अंचल गुड़िक वर्षा प्रायतः ना इनफैक्ट आज ओडिशा रे केवल सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा और किसी वेस्टर्न डिस्ट्रिक्ट को छाड़देले आमर अन्य जगह वर्षा प्रायतः ना तो वर्षा कमी आसंता काली वर्षा लहबार सूचना अच्छी क्या माँ खोजी वर्षा हो पारे ता छड़ा आमर जोटा बरमूल गत काली हाएस्ट था पानी सेटा इतिमध्य रिसीड होती आपने जलसंपद विभाग निकट सूचना पाई आज मुंडली जल प्रभाव बढ़ी बर्तमान प्राय 8 लाख क्यूसेक आम क्रॉस कर 10टा बेले और आशा कर 9 लाख क्रॉस कर दरकार पड़े आम विषय सूचना देवु तेणु मुंडली पानीटा क्रॉस करापर 12 घंटा भितर आप जानते पड़िया अंचल जगतसिंहपुर और केन्द्रापड़ा तथा पीड़ी रखुचे अंचल में पहुँचगा तो से समस्त जिलापाल आम सतर्क हो रही कर सबू जगह अफिसर्स मान मोबिलाइज कर सब डिपार्टमेंट बछा बछा अफिसर्स मान को जॉइंट पेट्रोलिंग करने पुलिस मजिस्ट्रेट समस्ते मिसिक हईदारपुर पकेट्स ERA मेम्बर्स अन्य स्टेक होल्डर्स गाँव लोक मान सहायता आम समस्त पदक्षेप नौ समस्त को दरकार पड़े इवाकुएट कर स्कूल बिल्डिंग्स और अन्य साइक्लोन फर्सिंग रखा दरकार पड़े तीव्र अरेंजमेंट कर गंगार व्यवस्था कर सब अंचल जी गंगा अच्छे मोबिलाइज करदार करने लगाई थी यहाँ गोटे मध्यम धरण बन्या हो आशंका कर मध्यम धरण बन्या जहाँ प्रोटोकॉल अच्छी जहाँ जहाँ करने कथा से जिला प्रशासन मैंने प्रस्तुत अच्छा गत काली राति 10टा बेलू से कार्य लगी आज वर्तमान आम ये बस बैरिकेडिंग कार्य जो जगह जहाँ सूचना आसो से आम आप निश्चित भाव में जन मोटामोटी भाव में बर्तमान आम फोकस रही रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जो दरकार और परवर्ती पर्यायर क्षय क्षति जब जना पड़े आप सूचना